अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मैं सिर्फ फैसलाबाद रैक सिटी में उस्मान भाई के साथ मौजूद हूं और आज की इस वीडियो में हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि राइजन 5 2600 प्रोसेसर के साथ बिल्ड होगी। आपको बताते हैं पूरे पीसी की क्या प्राइस है, क्या स्पेसिफिकेशन, इसके अंदर कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा प्रोसेसर लगा और आपको ये कितने तक का मिल सकता है। वीडियो के अंदर तक लाजमी देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि ऐसी मजीद मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम उस्मान भाई। वालेकुम सलाम जी। अहमद भाई क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र सर, आप सुनाए ठीक ठाक? जी दुआएं अल्लाह का करम जी। अच्छा उस्मान भाई, कस्टमर फीडबैक कैसा है? जी बहुत अच्छा फीडबैक आ रहा है जी, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है जी। अच्छा जी सर, आज कौन सा पीसी आप बिल्ड करने वाले हैं बताएं? सर जी आज हम राइजन 5 2600 प्रोसेसर के साथ जो है एक बिल्ड करेंगे। राइजन की ये 145K में हम देंगे, 155K की बनेगी लेकिन हम डिस्काउंट करके 145K में देंगे। इसमें 5000 का हम डिस्काउंट दे रहे हैं। इसमें जो हम कंपोनेंट लगाएंगे उनके बारे में आपको बताता चलूँ तो जो इसमें हम प्रोसेसर लगाएंगे वो बॉक्स के साथ हम राइजन 5 2600 प्रोसेसर लगाएंगे। इसका जो है अपना कूलर जो है इसके अंदर स्टॉक कूलर होता है इसका, वो भी इसके साथ ही होगा। इसके बाद हम इसमें जो मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं वो B450 MSI का प्रो सीरीज़ हम यूज़ कर रहे हैं। प्रो M2 मैक्स जो है वो मदरबोर्ड हम इसके साथ यूज़ करेंगे। ये आपको जो है वो 2 रैम स्लॉट में जो है वो देखने को मिलेगा। फिर इसी तरह इसमें जो हम रैम यूज़ कर रहे हैं वो XPG की D50 स्पेक्टर X जो रैम हम यूज़ कर रहे हैं RGB में, ये 8 GB की 2 स्टिक हम यूज़ करेंगे 3200 मेगाहर्ट्ज़ में। फिर इसी तरह इसमें जो हम हार्ड ड्राइव्स यूज़ कर रहे हैं इसमें 256 GB जो है हम NVMe यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह इसके साथ हम 1 TB हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं 7200 RPM वाली। फिर इसमें जो हम पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं वो 600 वाट की रेड ड्रैगन की न्यू पावर सप्लाई यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह इसमें जो हम ग्राफिक कार्ड यूज़ करेंगे वो GTX 1650 सुपर ग्राफिक कार्ड DDR6 में 4 GB ग्राफिक कार्ड जो है वो यूज़ करेंगे। इस तरह इसमें जो हम केस यूज़ करेंगे वाइट कलर का थंडर का केस हम यूज़ करेंगे, टेम्पर्ड ग्लास। इसके जो फ्रंट पे जो है वो RGB स्ट्रिप लगी हुई है। इसी तरह इसमें जो है वो 2 RGB फ़ैन इंक्लूडेड है। पहले अहमद भाई अब हम इनकी प्राइजेस की तरफ चलते हैं तो इनकी प्राइस के बारे में अपडेट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोसेसर की। जो बॉक्स के साथ हमारे पास राइजन 5 2600 प्रोसेसर पड़ा हुआ है। इसके जो है 6 कोर 12 थ्रेड प्रोसेसर है। ये आपको जो इसकी मार्केट प्राइस है बॉक्स के साथ वो 28,000 है, लेकिन हम जो है आपको विद बॉक्स 6 मंथ वारंटी के साथ आपको ये दे देंगे जी 26,000 में। फिर इसी तरह इसमें जो मदरबोर्ड B450M प्रो सीरीज़ का मदरबोर्ड दे रहे हैं, M2 मैक्स मदरबोर्ड हम आपको इसके साथ दे रहे हैं। बॉक्स पैक ये 16,000 रुपये का मदरबोर्ड आपको जो इसके साथ दे रहे हैं 1 ईयर वारंटी के साथ। फिर इसी तरह इसमें जो हम NVMe यूज़ कर रहे हैं 256 GB NVMe अहमद भाई हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, तो इसकी भी 1 ईयर वारंटी है और ये आपको 6500 में मिल जाएगी। इसी तरह इसमें जो हम 1 TB हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं 7200 RPM वाली, इसकी मार्केट प्राइस जो है 4500 है, लेकिन हम 4000 में इसको इसके साथ यूज़ कर रहे हैं जी। फिर इसी तरह इसमें जो हम रैम्स यूज़ कर रहे हैं स्पेक्टर X D50 रैम्स यूज़ कर रहे हैं RGB XPG की। इनकी मार्केट प्राइस 18,500 तक है, लेकिन हम 17,500 तक इनको यूज़ कर रहे हैं। 1 ईयर इनकी भी वारंटी आपको इसकी भी 1 ईयर वारंटी मिलेगी। फिर इसी तरह हम पावर सप्लाई की तरफ चलते हैं। तो इसमें पावर सप्लाई जो हम यूज़ कर रहे हैं रेड ड्रैगन की 600 वाट की पावर सप्लाई हम बॉक्स पैक यूज़ कर रहे हैं 7500 इसकी जो है वो मार्केट प्राइस है। हम 7000 में इसको इसके साथ यूज़ करेंगे। फिर इसी तरह हम चलते हैं जी ग्राफिक कार्ड की तरफ। जो इसमें हम कलरफुल का G4 GTX 1650 सुपर ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं। DDR6 में 4 GB का ग्राफिक कार्ड है और आप इसको कंपेयर भी कर सकते हैं, बेंचमार्क कर सकते हैं गूगल पे जाके इसका, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि एक ग्राफिक कार्ड किस कार्ड को कम्पीट करता है। इसकी जो मार्केट प्राइस है अहमद भाई वो चल रही है तकरीबन 65,000, लेकिन हम इसको जो है वो 60,000 में यानी कि 60,000 रुपये में इस बिल्ड के साथ यूज़ कर रहे हैं। फिर इसी तरह हम केस की तरफ आते हैं। जो इसमें हम केस यूज़ कर रहे हैं थंडर का वाइट कलर में जो हम केस यूज़ कर रहे हैं RGB, इसकी मैंने आपको बताया था कि फ्रंट पे स्ट्रिप लगी है RGB कंट्रोलेबल है इसकी। इस तरह इसमें 2 RGB फ़ैन लगे हुए हैं। वो ये पूरा केस जो है वो आपको 8000 में जो है वो मिल सकता है इस केस के साथ। ओवरऑल इसकी तकरीबन 150K
के तक जो है वो बजट जा सकता है। मार्केट जो प्राइस, अगर मार्केट प्राइस के हिसाब से इनकी प्राइसेस ऐड करें तो ये 150 के तक जा सकता है, लेकिन हम आपको ये 145 के तक ये बिल्ड दे देंगे जी। और वारंटी का देंगे सर इसकी? वारंटी इसमें मैंने कंपोनेंट की जैसे साथ साथ बताई कि इनकी जो है वारंटी मैं रिपीट कर देता हूँ कि प्रोसेसर की हम जो है वो 6 मंथ की वारंटी देंगे इसके साथ। इसी तरह इसमें मदरबोर्ड की 1 ईयर की वारंटी है। M2 जो हम लगा रहे हैं इसकी भी 1 ईयर वारंटी है। HDDO लगा रहे हैं हम इसके साथ यूज़ में, उसकी 1 मंथ की वारंटी हम दे रहे हैं। इसी तरह रैम जो लगा रहे हैं 16 GB 3200 मेगाहर्ट्ज़ की RGB में, इनकी भी 1 ईयर वारंटी है। फिर इसी तरह पावर सप्लाई जो वो भी बॉक्स पैक है उसकी भी 1 ईयर वारंटी हम दे रहे हैं। इस तरह अब ग्राफिक कार्ड की तरफ आते हैं तो ग्राफिक कार्ड बॉक्स के साथ आपको मिलेगा 6 मंथ वारंटी के साथ, इसकी भी हम 6 मंथ वारंटी दे रहे हैं जी। इसकी क्या प्राइस आपने बताइए? ये 60,000 में दे देंगे। मार्केट प्राइस इसकी 65,000 है, लेकिन हम 60,000 में ये दे देंगे जी। और सर ये डिलीवरी का तरीका कार क्या है? डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। अगर आप पूरे पाकिस्तान में कहीं भी कैश ऑन डिलीवरी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप इसको मंगवा सकते हैं। इसकी जो है इनिशियल थोड़ा सा आपने एडवांस पे करना होता है, उसके बाद हम आपकी बिल जो बना के आपको जो है वो सेंड कर देते हैं। इसमें आपको जो जब आपका पार्सल मिलेगा बाकी आपने पेमेंट तब करनी है जी। अच्छा उस्मान भाई, बहुत से नए कस्टमर भी हमें देखते हैं डेली बेस पे, तो अपना शॉप का एड्रेस पहले बता दें, उसके बाद अपना व्हाट्सएप नंबर और पिक्सल नंबर बता दें आप। जी अहमद भाई, शॉप हमारी रेक सिटी फैसलाबाद में है, जीनिक्स कंप्यूटर के नाम से और सुकून से गेमिंग के नाम से। शॉप नंबर 31 है, ग्राउंड फ्लोर, 3rd गैलरी, रेक सिटी फैसलाबाद। ठीक है, नंबर मैं आपको बताता चलूँ, जैसे हमारा नंबर पहले भी स्क्रीन पे भी शो रहा होगा 03007912 ये हमारा जो है वो ऑफिशियल नंबर है। इसके साथ हमारा जो PTCL या ऑफिस का नंबर है वो 0418557055 हमारा ये PTCL का नंबर है। आप इस पर भी हमसे रब्ता कर सकते हैं जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू अहमद भाई। फ्रेंड्स, आपने देखा उस्मान भाई ने आपको पूरी बिल्ड की प्राइस बताई, स्पेसिफिकेशन बताई। अगर आपको ये प्राइस अच्छी लगती है और आप इनसे बाय करना चाहते हैं तो मैं इनका व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप फैसलाबाद में हैं तो इनकी शॉप का विजिट करके ये बिल्ड ले सकते हैं। और अगर आप आउट ऑफ सिटी और ये बिल्ड खरीदना चाहते हैं तो इनका व्हाट्सअप नंबर और पिक्सल नंबर दोनों मैं स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप इनसे रब्ता करके ये बिल्ड मंगवा सकते हैं। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। ऐसी मजीद मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल डेली प्राइस आइडिया को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।